છત્તી નાયબ મુખ્યમંત્રી અરૂણ સાઓ અને દ્વારકા ખાતે સમૃદ્ધિ દ્વારકાધીશના દર્શન કરી ધન્યતા અનુભવી હતી અને કહ્યું હતું કે ઘણા વર્ષોથી તેમની દ્વારકાધીશના દર્શન કરવાની ઈચ્છા હતી ત્યારે આજે દર્શન કરી મન પ્રસન્ન થયું છે आज सपरिवार द्वारकाधीश जी के दर्शन करने आया हूँ बहुत लंबे समय से मन में इच्छा थी पर जब तक प्रभु का बुलावा ना हो तब तक नहीं आया जाता पहली बार आया हूँ और ये हमारे सनातन का बहुत ही ऐतिहासिक और पवित्र धार्मिक स्थल है तो निश्चित रूप से मुंड में आकर बड़ी प्रसन्नता हुई है मैंने सभी छत्तीसगढ़ वासियों के सुख शांति और समृद्धि की कामना भगवान द्वारकाधीश से की है देश में नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में सरकार को 11 साल पूरा होने जा रहा है और ये पूरा 11 सालों में देश की दशा और दिशा बदली है आम लोगों के जीवन में परिवर्तन और खुशहाली आई है देश दुनिया का चौथी बड़ी अर्थव्यवस्था बनी है और दुनिया में भारत का मान सम्मान गौरव बढ़ा है भारत अब आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ रहा है तो निश्चित रूप से 11 सालों में देश की दशा और दिशा बदली है जहाँ तक छत्तीसगढ़ में नक्सली समस्या का मामला है हमारी सरकार बनने के बाद 2023 से लगातार तेज़ गति से इस दिशा में काम हो रहा है और जो संकल्प है हमारे देश के गृह मंत्री जी का मार्च 2026 में देश को और छत्तीसगढ़ को नक्सल मुक्त करने का तो उस दिशा में ठोस और मजबूत कार्यवाइयाँ हमारे सुरक्षा बल के जवानों के सहयोग से हो रहा है देखिए भूपेश बघेल जी लगातार इस तरह के बयानबाजी करते रहते हैं वास्तविकता ये है कि जो बंगलोर की घटना हुई है बहुत दुखद और दर्दनाक घटना हुई है और निश्चित रूप से इस पर जांच होनी चाहिए और जांच कर कार्यवाही होनी चाहिए